आज हम अपने गरीबानों में झांक कर देखें क्या हमारी फितरत इस तरह की नहीं बन क्या आज हम इस तरह के नहीं हो गए क्या आज हम अपने बच्चे को यह कहते नहीं कि बच्चे जो मर्जी बन जाए इमाम मस्जिद ना बने क्यों कोई इज्जत नहीं करता कोई पूछता ही नहीं है कोई इधर से उठ के आया जी इमाम साहब आपने ये काम खराब कर दिया इमाम साहब आपने नमाज ठीक नहीं पढ़ाई इमाम साहब आपने आज की रात ठीक नहीं की यार हमें ज़्यादा पता है दिन का या जो बंदा मुसलर रसूल पे खड़ा हो उसको कुछ इलम नहीं है इमाम साहब आप मस्जिद में टाइम नहीं देते ज़्यादा आप मस्जिद में बैठते नहीं हैं ज़्यादा आप मस्जिद को टाइम दिया करें क्यों भाई इतना तलख क्यों हो गए हम इमाम मस्जिद के साथ आई मसाजिद को हमारे ग़ुला तो नहीं है वो तो मस्जिद की खिदमत करते हैं हमारी तो नहीं करते हैं। हमने उनको अपना ख़ादम समझ लिया वो हमारे नहीं वो मस्जिद के खातम हैं टाइम ज़्यादा नहीं दिया क्यों दिया जाए क्यों इस तरह की बात हो रही है यार उस उसके बीवी बच्चे नहीं हैं उसका घर नहीं है क्या उसके बीवी बच्चे ये नहीं चाहते कि हमने भी गरम कपड़ा पहनना है हमने भी अच्छा खाना खाना है ईद पर नवे कपड़े पहनने हैं उनकी उनकी कोई वो नहीं है ख्वाहिश नहीं है बच्चों की क्या सब कुछ हमारे बच्चों की ख्वाहिश है बाकी किसी के नहीं है अब चलो अगर लोग कहते हैं कि इमाम मस्जिद टाइम दे ज्यादा अगर वो दे भी दे तो आप बदले में क्या देते हैं उसको बदले में क्या देते हैं आप ये जो लफ्ज़ तनख्वाह है अब जरा इसके ऊपर गौर करें ना इसका मतलब होता है बदन जो चाहता हो वो मिले तन खवा, वजूद जो चाहे मतलब एक बंदे को जितना ज़रूरत है उतना उसको देना इसको बोलते हैं तनख्वाह अब हमने जो इमाम मस्जिद जो रखा हुआ है जो हम उसको तनख्वाह दे रहे हैं क्या आया वो ठीक है जो हम इमाम मस्जिद को दे रहे हैं वो ठीक है कभी कभी मुझ समेत तो किसी ने अपने इमाम मस्जिद से पूछा कि हजरत आपका गुजर बसर ठीक चल रहा है कोई मामला तो नहीं कोई परेशानी तो नहीं कोई मसला नहीं अब इमाम मस्जिद जो है बड़ी हद बड़ी हद अगर ज़्यादा छलांग भी लगा लूँ मैं तो तीस हज़ार इससे ज़्यादा किसी भी मस्जिद में इमाम को वजीफ़ा नहीं दिया जाता और बदले में हमने इमाम के ज़िम्मे कितना काम लगाए मस्जिद टाइम पे खुले आज़ान टाइम पे हो नमाज टाइम पे हो हमारा अगर कोई मर जाए तो उसका जनाजा टाइम पे हो अगर निकाह आ जाए तो निकाह भी टाइम पे हो पाँच काम हमने इमाम के जिम्मे लगाए ऐसे है ना? पाँच काम इमाम के जिम्मे लगाए गए तो क्या आज तक किसी इमाम ने या किसी मुअज्जिन ने किसी खादम ने किसी आलम ने ये जो पाँच काम आवाम ने उनके ज़िम्मे लगाए उसमें कभी कुताही की नहीं कभी भी इमाम मस्जिद ने हड़ताल की कभी इमाम मस्जिद ने यह बोला कि भाई मेरे हालात ठीक नहीं है मैंने आना ही नहीं है मैंने जनाजा पढ़ाना ही कोई नहीं जा जिसको मर्जी क्या अगर आई मसाजिद अगर ओला माए किराम हड़ताल करके बैठ जाए तो हजरत जी हमारे बड़ों के जनाजे चौराहों पर बड़े होंगे कोई जनाजा पढ़ाने वाला नहीं होगा बच्चों बच्चियों के निकाह पढ़ाने वाला कोई नहीं होगा सारी बातें साइड पर रखें हमें मस्जिद में नमाज पढ़ाने वाला कोई बंदा नहीं होगा और यह तल्ख हकीक़त है तल्ख हकीकत है हज़रत के मस्जिद में हज़ारों का मजमा मुक्तियों का है लेकिन किसी के अंदर इतना कैपेसिटी नहीं है कि वह मुसल इमामत पर खड़े होकर नमाज़ पढ़ा सके बस कैपेसिटी है तो इस बात की है कि हमने मस्ल्ला रसूल पर खड़े हुए बंदे को निशाना कैसे बनाना है हमने उसके ऊपर एतराज कैसे करना है और फिर हम खुश होते हैं कि ले भाई आज मैंने इमाम मस्जिद पे اعتراض किया और खुदा के बंदो जहां तूने اعتراض किया जहां तूने उसका कोई ऐब ढूंढा है जो तू टौ में लगा रहता है वहां पर कितना अच्छा होता कि तो इस चीज़ में लगा रहता कि यार आज मैं कोशिश करूँगा कि आज मैं आगे बढ़ के इमाम साहब को कहूँगा इमाम साहब आज मैं मैं आपके लिए कुछ करूँगा इमाम साहब आज मैं आपके लिए कुछ लेके आऊँगा इमाम साहब आज मैं अपनी तरफ से आपकी खिदमत करूँगा जहाँ पर हम जिरगा ये लगाते हैं कि इमाम मस्जिद को निकाला कैसे जाए वहाँ पर अगर हम ये जिरगा लगाएं कि इमाम मस्जिद को रखा कैसे जाए वहां पर हम ये जिरगा लगाएं कि इमाम मस्जिद की खिदमत कैसे की जाए तो कितना अच्छा हो मैं नहीं कहता आप खुद देखें किसी भी मस्जिद में चले जाए जहां पर भी एतराज हुआ जहां पर भी थोड़ी सी भी बात हुई छुट्टी किसको करवाई गई नमाजियों को कमेटी को नहीं किसको इमाम मस्जिद को क्यों उसको कोई पूछने वाला नहीं है और मैंने अपने इन कानों से सुना है मैंने खुद किसी किताब की बात नहीं मैंने अपने कानों से सुना है एक मुक्त दी इमाम मस्जिद के बारे में कह रखे जी जानता तो जान दे इमाम मस्जिद बथेरे ये नहीं कोई और सही और नहीं तो कोई और सही इमाम मस्जिद तो बहुत है हम इमाम मस्जिद के पीछे हम अपने मोहल्लेदार क्यों खराब करें ऐसे ही है ना हर बंदा ये चाहता है कि हम इमाम मस्जिद के बारे में क्यों बोलें हम इमाम मस्जिद का साथ क्यों दें वजह हमारी महल्लेदारी ख़राब होती है आज एक इमाम का लो और इमाम परसों और इमाम एक बुजुर्ग था ना ये मैं मिसाल इमाम साहब के साथ नहीं दे रहा सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ एक बुजुर्ग था जी गली में बैठा रो रहा है दूसरे हाँ। ने पूछा भाई क्या हुआ कोई मसला है तो हमें बताओ हम हाल करते उसने बोला यार पिछले आठ साल से ना एक बर्तन था मेरे पास जिसे हम कहते हैं लोटा उससे मैं पाकि हासिल करता था आज वो टूट गया कह लगा कर ये कौन सी बड़ी बात है जैसे हम कहते तो हैं ये कौन सी बड़ी बात है माम साहब गया तो जाने दो चलो भाई ये कौन सी बड़ी बात है नवा लिया ले आ लिया ले आ के रख उसका बात नमें या पुराने की नहीं है बात यह है कि जो पुराना बर्तन था उसने मेरा सारा जिसम देख रखा था पुराना जो था उसने सब कुछ देख रखा था अब नया आएगा फिर वो देखेगा ये नहीं मुझसे गवारा होता अब इमाम मस्जिद जिस मोहल्ले में रहता है कभी किसी के घर ख़त्म कभी किसी के घर कुरान खानी कुल खानी दम करने बच्चों को पढ़ाना है वो तो जा रहा है अब वो छुट्टी करेगा और आएगा इज्जत तो यहाँ तक है आवाम के अंदर कैपेसिटी इतना है कि नमाज नहीं पढ़ा सकते दीन की दाल का भी पता नहीं है बस एतराज़ का पता है कि इमाम मस्जिद पर एतराज़ कैसे करना है ओ भाई ये शुरू से मैं सुनता आ रहा हूँ नीयत करता हूँ मैं नमाज़ की नमाज़ पढ़ता हूँ वास्ते अल्लाह ताली के चार रकत नमाज फ़र्ज फ़र्ज अल्लाह ताली के वक्त नमाज असर मुँह खाना कब शरीफ की तरफ के अल्लाह ताला के पीछे इमाम के अल्लाह हुआ कर ये नीयत है हर बंदा करता है लेकिन अब मुझे समझ आई कि पीछे इमाम का मतलब क्या था पीछे इमाम का मतलब यह है कि इमाम के पीछे पढ़ जाओ इसने नवा कपड़ा कहाँ से लिया इसने नी बाइक कहाँ से ले ली नवी गाड़ी कहाँ से ले ली अच्छा जूता कहाँ से ले लिया इतना बड़ा मोबाइल कहाँ से ले लिया इसका घर का खर्चा इतना अच्छा क्यों चल रहा है क्योंकि हम तो इसको दस हज़ार देते हैं पढ़ जो इसके पीछे ये किधर जा रहा है किधर आ रहा है ये मस्जिद में टाइम पूरा नहीं दे रहा ओ भाई अगर वो मस्जिद में टाइम पूरा देगा तो आप उसको क्या दे रहे हो दस हज़ार पंद्रह हज़ार पच्चीस हज़ार तीस हज़ार इसमें क्या चलेगा जो बंदा इतराज करता है कि जी इमाम मस्जिद के मामलाज ठीक नहीं है इमाम मस्जिद की नमाज ठीक नहीं है मैं उसको कहूँगा कि एक महीना इस मसल पर खड़े होकर नमाज़ पढ़ाए तनख्वाह उसको मैं दूंगा पूरा महीना कोई काम नहीं करने दूँगा जैसे हमें कोई नहीं करने देता लग पता जाएगा अकल ठिकाने आ जाएगी कि हज़रत हुआ क्या है कोई भी बंदा यहां पर हाथ खड़ा करके कि हज़रत जी हम दस हज़ार में दस हज़ार में पूरे घर का खर्चा नहीं सिर्फ दस हज़ार में हम अपनी किचन चला लेते हैं चलता किसी बंदे का नहीं चलता तो इमाम मस्जिद का कैसे चलेगा बस हमें इतराज करने आते हैं और हम उस माशरे में जी रखे गए उस माशरे में जी रखेगा जहाँ पर बंदा अपने बेटे के कान में अजान भी नहीं पढ़ सकता जहाँ पर बंदा अपनी बच्ची का निकाह नहीं पढ़ सकता जहाँ पर बंदा अपने बाप का जनाजा नहीं पढ़ा सकता जहाँ पर बंदा अपने बाप को गसल नहीं दे सकता जहाँ पर बंदा मस्जिद में आकर खड़े होकर इमामत नहीं करवा सकता हम उस माशरे में जी रहे हैं बस क्या कर सकता है इमाम मस्जिद पर एतराज़ कर सकता है इमाम मस्जिद पर अटैक कर सकता है इमाम मस्जिद के ऊपर बातें कर सकता है